आप सभी का स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में। आप सभी ने बड़े बड़े गहरे गहरे गड्ढों के बारे में नाम सुना होगा और उन गड्ढों को देखा भी होगा। आज हम ऐसी ही एक गड्ढे के बारे में आपको बताने वाले हैं जो कि दुनिया का नॉन डीपेस्ट पॉइंट बताया जाता है, दुनिया का सबसे गहरा गड्ढा है। और उसके बारे में आज हम ऐसे रोमांचक तथ्य बताने वाले हैं जो कि आपको सुनकर बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आप सभी इस वीडियो का लुत्फ उठा सकें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दुनिया का सबसे गहरा गड्ढा जिसका नाम मरियाना ट्रेंच है और इसका नाम इसके आसपास द्वीप समूह के नामों से रखा गया है। और बताया और कहा यह भी जाता है कि ऑस्ट्रेलिया की महारानी मरियाना, उनके सम्मान के लिए इसका नाम मरियाना भी रखा गया है। जैसे कि यह द्वीपों का हिस्सा है, मरियाना ट्रेंच के पश्चिम तरफ ओवरराइडर प्लेट पर बना हुआ है यह गहरा गड्ढा, जिसके कारण यह मरियाना प्लेट भी कहा जाता है। मरियाना ट्रेंच दुनिया के महासागरों का सबसे गहरा स्थान है और पृथ्वी पर सबसे गहरा बिंदु है, जो कि 36,000 फीट गहरा है, जो कि मीटर में नापा जाए तो 10,971 से अधिक यह गहरा है गड्ढा, जो कि अपने आप में यह बहुत विशाल रूप लेता है। रोमांचक तथ्य यह है कि हम माउंट एवरेस्ट को इस मरियाना ट्रेंच के अंदर डाल दें तो उसकी चोटी पानी के 2 मीटर अंदर चली जाएगी। और अब हम आपको बताने वाले हैं कि यह गड्ढा इतना गहरा कैसे हुआ और इसके पीछे क्या रहस्य था। बताया यह जाता है जहां पर यह गड्ढा है वहां पर टेक्टोनिक प्लेटों का आपस में टकराव होने के कारण भूकंप का प्रकोप ज़्यादा रहता है और वहाँ पर वोल्केनिक का भी प्रकोप रहता है, जिसके कारण वहाँ पर एक पैसिफिक रिंग बनती है और बहुत सारा पानी इकट्ठा होने के बाद वहाँ पर पानी की डेंसिटी नॉर्मल पानी से 1000 गुना अधिक होती है और यह गड्ढा अपने आप में इस वजह से विशाल रूप लेता है। केवल इस गड्ढे में 3 लोग पहुँच पाए हैं जिनके द्वारा यह खबर बताई गई है, जिनमें से एक का नाम स्विस इंजीनियर जैक्स पिकार्ड है। और सन 2012 में हॉलीवुड के निर्देशक जोमस कैमरून गए थे, जिनमें से 1916 में अमेरिका के लेफ्टिनेंट डॉन वोरस गए थे और बहुत सारे साइंटिस्ट गए थे जिनके द्वारा यह नॉलेज इकट्ठी करी गई है। और इस गड्ढे के बारे में मरियाना ट्रेंच विभिन्न प्रकार के अनूठे गहरे समुद्र के जीवन का घर भी है, जिनमें से एक एमिसफोर्स नाम का क्रिस्टेंसन नामक एक जीव है जो कि 12 इंच से लेकर 30 सेंटीमीटर तक पाया जाता है वहाँ पर। और मरियाना ट्रेंच दुनिया की सबसे गहरी रहने वाली मछली का भी घर है जिसका नाम स्नेल फिश है। और बहुत सारे जीवों का घर है जो कि गहरे पानी में ही स्थित रहकर जिंदा बच सकते हैं। वैज्ञानिकों के द्वारा मरियाना ट्रेंच में बहुत सारे माइक्रोप्लास्टिक, केमिकल्स और अन्य प्रदूषकों की खोज की गई है, जो समुद्र में सबसे गहरे हिस्से में भी मानव जात विधि के प्रभाव को उजागर करता है। यह कहानी है मरियाना ट्रेंच की, जो कि एक माउंट एवरेस्ट को अपने अंदर समा सकता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आप सभी लोगों पर यह नॉलेज पहुंच पाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।